मेरे प्रिय दोस्तों, आज का मुख्य विषय शीतकाल के मौसम में स्नोफील से बहुत से लोग परेशान रहते हैं। कई वर्षों से इलाज चल रहा है, फिर भी सही नहीं हो पा रहा है, जिनके लिए कुछ होम्योपैथी औषधियाँ अधिक कारगर सिद्ध हुई हैं। इनको आप परचेज कर लें और बताई गई विधि के अनुसार इसका सेवन करें और अतिशीघ्र लाभ मिलेगा। तो ठीक है, दवाइयाँ नोट करें। एकोनाइट नेप्लस 30, ब्रायोनिया 30, बेलाडोना 30, पल्साटिला 30। इनको एक साथ 5-5 बूंद लेते रहेंगे। 1 घंटे के बाद थोड़ा गुनगुने पानी के साथ जस्टिसिया आधा टोडा क्यू, इसको 10 बूंद दवा आधा कप गुनगुने पानी के साथ दिन में 3 बार लेते रहेंगे। और यदि खांसी अधिक आ रही है तो इसके लिए उनको एकोनाइट, बेलाडोना, एपिकाक और जेल्सिनियम। सांस भी फूल रहा है और खांसी भी आ रही है, तो इसके लिए ये दवाइयाँ काम अधिक करेंगी। और यदि खांसी बहुत पुरानी है, सूखी आ रही है, बलगम भी नहीं निकल रहा है, तो उसके लिए ड्रासेरा मेफाइटिस, एपिकाक, बेलाडोना, ये 4 दवाइयाँ 5-5 बूंद अथवा ग्लोबिल्स में अथवा डिस्किट में भी ये दवाइयाँ जो पोटेंटाइज हैं, जो पोटेंसी वाली हैं 30 पावर की, इनको आप ग्लोबिल्स में भी बनवा करके कहीं किसी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। लेकिन अगर कंडीशन थोड़ा अधिक जटिल है तो इसको, हमारी राय है कि इसको 2 से 5 बूंद, ये दवाइयाँ पूरक हैं, एक साथ चलने वाली हैं, तो इनको आप लेते रहेंगे। और साथ में जस्टिसिया आधा टोडा क्यू गुनगुने पानी के साथ अवश्य लें। इससे बहुत अधिक रिजल्ट मिलेगा। और साथ में खांसी का सिरप भी आप ले सकते हैं, जो बियोला नाम से आती है। इसको 2-2 ढक्कन थोड़ा गुनगुने पानी में डालकर, 1/4 कप गुनगुने पानी में डालकर 2 ढक्कन सुबह शाम पीते रहें। इससे बहुत अधिक बेनिफिट मिलेगा, बहुत अधिक बेनिफिट मिलेगा। धन्यवाद।